का ध्यान दीजिए। ऋषिकेश से कर्णप्रयाग रेल लाइन 125 किलोमीटर की रेल लाइन पर तेजी से काम चल रहा है। लगातार टनल बनाई जा रही है, लगातार बीच से जो है रेल जाने का रास्ता बनाया जा रहा है। दूसरी रेल लाइन टनकपुर से लेकर बागेश्वर रेल लाइन, वह लाइन है 155 किलोमीटर की। उसके लिए भी ब्रॉड गेज सर्वे का काम प्रारंभ होने वाला है। तो कनेक्टिविटी अच्छी हो और लोगों का आवागमन अच्छा हो, उस दिशा में हम लोग लगातार प्रयास कर रहे हैं। प्लेटफॉर्म क्रमांक 3 पर आ रही है। धन्यवाद।